दोस्तों, सर्दी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन एलर्जी ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। हमारे किचन में ही घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जो जिससे सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर्र हो जाती हैं। तो आइए जानते हैं सर्दी जुकाम का रामबाण इलाज क्या है। घरेलू नुस्खे में शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची का पाउडर और कुछ बूंदें नींबू की रस की डाल दीजिए। इस सिरप का दिन में 2 बार इस्तेमाल करें। आपको सर्दी खांसी जुकाम से जल्द राहत मिलेगा। दूसरी बात, गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में दादी नानी घर के बच्चों को हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध सर्दी जुकाम के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है, क्योंकि दोस्तों हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल गुण मौजूद होते हैं जो इन्फेक्शन से लड़ने में काफ़ी मदद करते हैं। सर्दी जुकाम की समस्या काफ़ी रामबाण इलाज है। दोस्तों, गर्म पानी और नमक से गरारे करें। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारा करने से सर्दी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इस काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आप आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। सर्दी खांसी में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। दोस्तों, अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से खांसी में आराम मिलता है। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। दोस्तों, अदरक को छोटे टुकड़ों में काट लें, उसमें नमक मिलाएं और इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु भी मर जाएंगे। मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च का मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। दोस्तों, स्वास्थ्य संबंधी रोचक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।